दोस्तों, क्या आप जानते हैं ट्रेन में ऑटोमेटिक गेट लगने के बाद क्या क्या समस्याएं आ सकती हैं? आइए जानते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। ऑटोमेटिक गेट यानी ऐसा दरवाजा जो ट्रेन रुकते ही अपने आप खुले और ट्रेन चलने पर अपने आप बंद हो जाए। इसे यात्रियों की सुरक्षा और सुविधा के लिए लगाया जा रहा है। अगर इमरजेंसी हो जाए और गेट लॉक हो तो यात्रियों को बाहर निकलने में परेशानी हो सकती है। जहां स्टेशन छोटे होते हैं और यात्री जल्दी चढ़ते उतरते हैं, वहां ऑटोमेटिक गेट धीमे काम करने से चढ़ने उतरने में दिक्कत आ सकती है।